तमाम नाज़रीन को अरहमद पेरेंट्स सेंटर की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है तमाम नाज़रीन खैर व आफियत से होंगे। आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ डॉलस ब्रांड का माइक्रोवेव ओवन। अगर इस माइक्रोवेव ओवन की बात करें तो ये कन्वेक्शन माइक्रोवेव ओवन है। तो इसका कलर की बात करें तो सिल्वर कलर है और इसका पुश बटन लगा हुआ है। और बाकी इसके मैं तमाम फंक्शन बताता हूँ, आप इस वीडियो को कंप्लीट देखें और आपके इसके जितने भी फंक्शन मैं आपको दिखाऊंगा। अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया तो सब्सक्राइब कर ले, लाइक करें, दोस्तों शेयर करें ताकि नई आने वाली वीडियोस आप तक पहुँचती रहे। तो आते हैं इसके फंक्शन की तरफ और इसके बाकी जो पार्ट्स है वो मैं आपको बताता हूँ। ये इसके जो है मेन्यू बुक है इसकी, और इसके अंदर सारे मेन्यू इसके दिए हुए हैं। रेसिपी बुक इसको कहते हैं। और ये इसका ग्रिल रैक है, इसके ऊपर हम जब भी कोई चीज़ को रोस्ट करना है तो हम इसके ऊपर रख कर रोस्ट करते हैं। ये इसका रिंग है और बाकी मैं आपको बताता हूँ प्लेट को किस तरह एडजस्ट करना है। ये हमने रिंग सबसे पहले इस रिंग को रखना है और इसके ऊपर जो हमने अंदर एक टर्न एक्सेस लगा हुआ है, टर्न एक्सेस के ऊपर हमने ग्लास टेप को अच्छी तरह एडजस्ट करना है। एडजस्ट करने के बाद अगर हम इसको अच्छी तरह एडजस्ट नहीं करेंगे तो हमारा जो भी अंदर हम कोई चीज़ रखेंगे तो वो गिर जाएगी, क्योंकि अच्छी तरह एडजस्ट नहीं होगा। जब टर्न एक्सेस चलेगा तो ये इधर उधर गिर जाएगा। तो हम इसको चलाते हैं। इसके स्टार्ट के बटन से अगर टाइम की बात करें तो इसको स्टार्ट के बटन दबाएंगे तो 30 सेकंड का टाइम स्टार्ट होगा। उसके बाद हम इसको स्टार्ट के बटन दबाते रहेंगे तो टाइम ऊपर चला जाएगा। तो ये इसके ऊपर ये इसके पावर का बटन है। अगर पीक पावर होगी तो इसकी 100% जो है हीटिंग होगी। इस तरह P10 है, P50 है, P80 है। तो इस तरह इसके ये टाइमर के बटन है, एक से माइनस होता है और एक से प्लस होता है। एक तरफ ज़्यादा होता जाएगा और एक तरफ कम होता जाएगा। इसको हम स्टॉप करेंगे, क्लोज़ किया। क्लोज़ करने के बाद जो है हमने इसको दोबारा P50 फिर ये इसका जो है ग्रिल की ऑप्शन है। ग्रिल के ऑप्शन तो हम जो है चला के मैं दिखाता हूँ आपको। ग्रिल ये हमने टाइम एडजस्ट किया, इसका टाइम एडजस्ट करने के बाद इसको स्टार्ट किया तो ये 2 बटन, एक से कम हो रहा है टाइम, एक से ज़्यादा हो रहा है। तो इस तरह हम आपको अब दिखाते हैं चलाकर। ये R1 है, इसके लिए हम पोटैटो, फ़िश और इसके अंदर ये तकरीबन 8 ऑप्शन है। R1, R2, R3, R4 R है। इसके अंदर पिज़्ज़ा वगैरह ये सारी ऑप्शन दी हुई हैं। ये स्टेप बाई स्टेप भी मैं आपको बता देता हूँ। तो इस तरह ये C1 है। ये इसके अंदर हम देखेंगे कि इसके अंदर कुछ देर के लिए मैग्नेट्रॉन चलता है और कुछ देर के लिए ग्रिल चलती है। ये C1 के अंदर भी इस तरह होता है और इसके अंदर आगे ऑप्शन है C2 की, वो भी मैं आपको बताता हूँ। ये हमने स्टार्ट किया, चला के मैं आपको चेक करवा देता हूँ। तो इस तरह आपने देखा कि ये स्टार्ट हो गया और इसके बाद मैं आपको C2 का ऑप्शन बताता हूँ। ये स्टॉप किया मैंने, इसको स्टॉप करने के बाद जो है मैं इसको ये डिफ्रोस्ट की ऑप्शन है। ये डिफ्रोस्ट एक तो डिफ्रोस्ट बाई टाइम है और दूसरा डिफ्रोस्ट बाई जो है वो ग्राम में है। तो ये हम इसको स्टार्ट करते हैं, टाइम लगा के इसको स्टार्ट किया तो ये देखो ये डिफ्रोस्ट 2 है। तो ये R1, R2 ये मैंने आपको पहले बताया। दोबारा 8 ऑप्शन है। ये है R1, R2, R3 है और 8 तक है। ये तकरीबन पोटैटो है, आलू की ऑप्शन है, पिज़्ज़ा है। इस तरह इसके अंदर चाय वगैरह बनाने का तमाम फंक्शन है। तो इसके अंदर हमने सिर्फ ग्राम इसमें दिया हुआ है। सिर्फ हमने जो भी चीज़ बनानी है उसका R1 पे करके स्टार्ट कर देना तो जो इसका टाइम है ख़ुद एडजस्ट हो जाएगा। हमने इस पर टाइम नहीं लगाना। तो ये इसके अंदर की बात करें, इसके अंदर जो है काफ़ी रेसिपीज़ दी हुई हैं। बहुत ही खूबसूरत माइक्रोवेव ओवन बना हुआ है और इसके अंदर से जो बॉडी है वो वाइट बॉडी है, बेहतरीन और ख़ूबसूरत कलर है। तो अगर इस तरह का माइक्रोवेव ओवन ख़रीदना चाहें तो आप मेरे चैनल पर रब्ता कर सकते हैं।